पिंकू आज प्लेन उड़ा रहा है और किट्टी एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी एटीसी में हेडफोन लगाकर बोली, पिंकू 007 सब क्लियर है, उड़ान भर सकते हो। पिंकू ने मुस्कुराकर कहा, किट्टी 007 को जय हिंद, उड़ान शुरू। प्लेन हवा में उड़ता है, बादल और चिड़ियां दिखती हैं। पिंकू इधर उधर देखकर कहता है, अरे वाह, ये तो सच में उड़ रहा है। तभी अचानक धड़ाम, प्लेन में झटका लगता है। पिंकू घबराकर पैराशूट खोलता है और जमीन पर लैंड करता है।